2 चम्मच काली मिर्च चूर्ण, 2 चम्मच सौंठ का चूर्ण, 2 चम्मच छोटी पीपली का चूर्ण। इन तीनों चूर्ण को कपड़े से छानकर इसकी आधा आधा चम्मच की 12 पुड़िया बना लें। इनमें से एक पुड़िया सुबह और एक पुड़िया रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद में मिलाकर चाटने से सर्दी जुकाम खांसी की समस्या में आराम मिलता है और रोगी 3 से 5 दिन में ठीक हो जाता है। फेफड़ों और गले में जमा कफ पिघलकर खांसी के द्वारा शरीर से निकल जाता है और रोगी ठीक हो जाता है।